इनको तो जानते होगे, फिर भी बोल रहे हैं कि ठंडी में दलित का घर तोड़ दिएगा तो दलित कहाँ जाएंगे। देखो वीडियो। आप इस ठंडी के मौसम में दलित की बस्तियों को उजाड़ रहे हैं बुलडोजर से, और आप जो है कि जोगी का परतर कर रहे हैं। या जोगी के परतर के लिए आपको बिहार की सरकार ने इतनी बड़ी तादाद में आपको चुनाव जिताने का काम किया है, और आप जो ठंडी में दलित का, और दलित के जो नेता बिहार के हैं वो मौनी बाबा बने हुए चिराग पासवान जी, जीतन राम मांझी जी। चिराग पासवान जी इसमें क्या कर सकते हैं? अरे चिराग पासवान जी सरकार का अधीनस्थ है, बिहार सरकार के मंत्री।